father's house, to my father's house, to my father's house. Come and go with me to my father's house with his peace, please. Jesus is the way to my father's house, to my father's house, to my father's house. Jesus is the way to my father's house. A very very warm welcome to everyone who's watching our broadcast today. हम सभी का अभिवादन करते हैं जो कोई हमारे इस कार्यक्रम को देख रहे हैं. We believe you're being blessed as we meditate on the book of Galatians. हम विश्वास करते हैं कि आप सभी आशित हैं उस गलातियों के पत्र से मनन करते हुए. So last lesson we saw how the works of the flesh are so horrible. हमने पिछले बार देखा कि किस प्रकार शरीर की अभिलाषाएं कितनी भयानक हैं. How those who are living in the lust of the flesh or in the works of the flesh will not enter the kingdom of heaven. और पिछले बार हमने देखा किस प्रकार शरीर की अभिलाषा करने वाले और उसके कामों पर चलने वाले परमेश्वर के राज्य में प्रवेश नहीं करेंगे. So if you're practicing any of those things, you need to repent and you need to believe that the power of the blood of Jesus is able to cleanse you and bring you out of sin into the kingdom of heaven. अगर उसमें से कुछ भी आप करते हैं तो मन फिराएं उससे और उस यीशु के लहू से अपने आप को धो लें ताकि उस परमेश्वर के राज्य में And आप भी प्रवेश God करने पाए. परमेश्वर आपसे प्रेम करता है. He wants to extend his mercy to you. वो आपके ऊपर उसकी दया को देना चाहता है. Received his mercy, और हमने उसको ग्रहण किया उस दया को. Which also includes his love, और उसमें उसका परमेश्वर का प्रेम भी है. The fact that he wants to be gracious to you after that. और उसके बाद ये सच्चाई भी है कि अनुग्रहकारी तौर पर वो आपके ऊपर Since all of us have sinned. हम सभी पाप करने के द्वारा हमें पाप का दंड ही है मगर वो But देना नहीं चाहता. Because of the mercy of the Lord, मगर परमेश्वर की दया के कारण we don't get what we deserve, और जो कुछ हमें मिलना था वो हमें नहीं मिल रहा. We can receive the love of the Lord instead, हम उसके बदले में ग्रहण कर सकते हैं उसके प्रेम को. So that is the mercy of the Lord, और वही है परमेश्वर की वो दया. Where he shows us his love, और उसने अपने प्रेम को दिखाया. Instead of being angry with us, उस स्थान में उसे क्रोध दिखाना था वो नहीं दिखाया उसे. And the grace of the Lord is, और परमेश्वर का जो अनुग्रह यह है, what we don't deserve, he gives us. और जो हमें मिलने योग्य नहीं था वो हमें देता है वो. All the good things that only Jesus deserves from the Father, और सभी कुछ जो यीशु प्राप्त करता है उस परमेश्वर की ओर से. He is the one who should get everything good because he obeyed the Father. सभी कुछ भला उसी को मिलना है क्योंकि उसने पिता परमेश्वर की आज्ञा का पालन किया. Never ever walked in the works of the flesh. और वो कभी भी शरीर के कामों के अनुसार नहीं चला. So he deserves all the good things the Father has. परमेश्वर के साथ जो कुछ भी भला है वो अच्छी चीजें उसी को मिलेगी. Jesus deserves is given to us who believe in Jesus. और जो कुछ यीशु को प्राप्त हुआ जो कोई उस पर विश्वास करते हैं उसने उसको दे दिया. So grace is such good news for us. और उस प्रकार अनुग्रह बहुत ही अच्छा शुभ संदेश है. So is the mercy of the Lord. उसी प्रकार परमेश्वर का दया भी है. All should get the wages of sin which is death. और हम सभी को मिलना था वो मजदूरी जो पाप का दंड है मृत्यु. Fallen short of the glory of God. और हम सभी उस महिमा से रहित हो चुके हैं. Because we have sinned. क्योंकि हमने पाप किया. Some people are still practicing that which is the works of the flesh. और कुछ लोग अभी भी शरीर के उन कामों को अभी भी करते जा रहे हैं. Some of us were like that before. हम में से कुछ लोग वही अवस्था में थे पहले. But we have repented. मगर हमने मन फिराया. We have forsaken sin. हमने पाप को इनकार कर दिया. And we are following the works of the Lord Jesus Christ. और प्रभु यीशु मसीह के कर्मों का अनुकरण What कर रहे happens हैं. To us then? उसके बाद हमारे साथ क्या होता We're going है? To see that in verse 22. और हम उसे देखेंगे 22वें पद में. So we saw in verse 19, 20, 21 the works of the flesh. हमने देखा शरीर के काम को 19, 20 और 21 में. But now in verse 22 and 23. लेकिन 22 और 23 में. We see the fruit of the spirit. हम देखेंगे आत्मा के फल को. Those who are led by the spirit. जो कोई उसकी आत्मा की अगुवाई के अनुसार है. This is what will develop in them. उनके अंदर में यही उत्पन्न होगा. We have the Holy Spirit in us the moment we say Jesus is our Lord. जिस क्षण हमने यीशु को कहा तू मेरा प्रभु है. पवित्र आत्मा हमारे अंदर में है. Dwell in us and with us. और वो हमारे अंदर में है हमारे साथ वास करता है. And now this is his job to develop in us the nature of Jesus.
और हमारे अंदर में उसका काम यही है कि इस स्वभाव को जो यीशु का है उत्पन्न करे। No matter who you are, चाहे कोई भी क्यों ना no matter हुआ, how good you are, कितने भी अच्छे या भले क्यों ना हो, good in your own eyes, अपने आंखों में आप अच्छे होंगे, maybe good even in your family's eyes, हो सकता है अपने परिवार के आंखों में आप अच्छे और भले होंगे, in your community you may be considered a good man, आपके समाज में लोग आपके बारे में कहते हैं एक अच्छे व्यक्ति के तौर पर, in the book of Acts, अगर आप रीतों के काम में देखते हैं तो centurion called Cornelius, एक सुबेदार था जिसका नाम था कुर्नेलियुस, he was a very good man according to worldly standard, और संसारिक तौर पर वो एक अच्छा और भला व्यक्ति था, give alms to the poor, उसने गरीब को उस प्रकार दान दिया to pray always. और हर वक्त प्रार्थना करता But था he also needed salvation. मगर उसको भी जरूरत पड़ी उद्धार he also का needed to be cleansed by the blood of उसको Jesus. भी जरूरत पड़ी कि यीशु के लहू के द्वारा शुद्ध किया जाए then would he be in the kingdom of God. उसके बाद ही वो परमेश्वर के राज्य में And हो सकता once you are in the kingdom of God, और जब एक बार आप परमेश्वर के राज्य you में हैं the king of kings living in you. आपके अंदर राजाओं का राजा वास you करता have है the Holy Spirit come to dwell in you. आपके अंदर में पवित्र आत्मा वास then करने आई है तब वो हम सभी के अंदर में उत्पन्न करना चाहता है वो आत्मा के फल को। Let's read those what are mentioned in Galatians 5:22 and 23. आइए हम उन आयतों को पढ़े गलातियों के पत्री 5:22 और 23 को। But the fruit of the spirit, this is contrary to the works of the flesh. पर आत्मा का फल जो शरीर के जो फल से बहुत ही विपरीत में हम देखते starting हैं। With the word but. इसीलिए वो पर से शुरू करता है। Opposite to what is written in verse 19:20 and 21. आप देख सकते हैं 19:20 और 21 में क्या लिखा हुआ है। This is the good news. यह है वो शुभ संदेश। What the Spirit produces in us. क्या आत्मा उत्पन्न करती है हमारी अंदर yes, में? Yes, the fruit of the Spirit is love. हाँ, आत्मा का फल प्रेम है। You know, in the world, love is mentioned in for different reasons. अगर हम संसार में देखते हैं, विभिन्न स्तरों में, विभिन्न तरहों से बताया गया है Even प्रेम के बारे में। Lust is called love nowadays. इन दिनों में अभिलाषा को भी प्रेम के तौर पर बताया गया है आज के This दिनों में। This is divine love. ये जो ईश्वरीय प्रेम है लव विच द फादर प्रोड्यूसेस इन अस जो प्रेम पिता हमारे अंदर में उत्पन्न करता है we have received the love of the father first क्योंकि हमने पहले स्वीकार किए उस परमेश्वर के प्रेम को this fruit of the spirit without first tasting and seeing how god's love is for yourself उस फल को उत्पन्न नहीं कर सकता जब तक वो नहीं कह सकता कि पिता का प्रेम so कितना अमूल्य है Romans, इसीलिए रोमियो की पत्री में कहा गया है Romans 5:8 says it's not that we loved God रोमियो 5:8 में इस प्रकार कहती है ये नहीं कि हमने पिता को प्रेम किया no, God loves us so much नहीं नहीं उसने पिता हमसे प्रेम किया we were yet sinners यहां तक कि हम जब Christ पापी थे died for us यीशु मसीह हमारे लिए मरा no one can love God first कोई भी व्यक्ति परमेश्वर को पहले प्रेम नहीं कर सकता First, you have to receive the love of God. सबसे पहले परमेश्वर का प्रेम आपको स्वीकार करना है tasted and seen the love of God for yourself, उसको चखने के बाद कि किस प्रकार परमेश्वर का प्रेम है आप खुद begins to produce this fruit of the spirit in us which is divine love तब पवित्र आत्मा इस प्रेम को उत्पन्न करता है हमारे अंदर में जो ईश्वरीय प्रेम है Yes, this is the love of the Father. यह है जो पिता परमेश्वर का प्रेम This is devotion to the well-being of someone else. वो उस प्रकार के प्रेम को दर्शाता है और किसी की भलाई या अच्छाई के बारे में Devoted in such a way आप उस प्रकार बनाए गए या भक्त के तौर पर To the love of another person और किसी के उस प्रेम के तौर पर things will happen to that person because you are walking in the love of God क्योंकि उनके साथ भला होगा क्योंकि आप उस सच्चाई पर चल रहे हैं strong emotions जो भावना आपके अंदर में है causes you to pray and to behave in such a way that the love of the father is shown toward that person और उस प्रकार पिता परमेश्वर ने जो प्रेम किया आप प्रार्थना और उसके अनुसार आप चलेंगे अपने जीवन में See, today Jesus is not physically present with us. आज हमारे बीच में यीशु शारीरिक तौर पर नहीं He's है a spirit. वो एक आत्मा है He lives in us. वो हमारे अंदर में रहता है We live in him. और हम उसमें रहते And हैं at the right hand of the Father. और जो पिता परमेश्वर के दाहिनी ओर है But to show his love in this world, उसके प्रेम को इस दुनिया में दिखाने के लिए chosen you and me who are believers in Christ. उसने चुना आपको और मुझे जो मसीह में विश्वासी हैं this love through this agape love or unconditional love that God puts in our heart to love one another. उसने उस प्रेम को चुना जो अगापे प्रेम है जिसकी कोई व्यवस्था नहीं जिसके द्वारा हम दूसरों को वो प्रेम It's को दिखा warm, सके tender, compassionate love, always devoted for the well-being
लविंग ऑफ द अदर पर्सन, और वो दयावंत प्रेम जो दिखाया जाता हमारी ओर से वो और किसी के लिए उस प्रकार ठहराया गया है. इवन इफ दैट अदर पर्सन डज नॉट वॉन्ट टू लव यू बैक इन रिटर्न, यहाँ तक कि दूसरा व्यक्ति आपको वापस प्रेम ना करे, Even फिर then, भी you still want to love because God loves that person. फिर भी आप उसे प्रेम करेंगे क्योंकि परमेश्वर उससे प्रेम करता है. Even if someone is mean to you, अगर कोई आपके करीबी में है, you still want to love that person and want to mean well for that person. और आप उसकी भलाई सोचेंगे और फिर से उसी प्रकार आप उसे प्रेम करेंगे. Somebody does something harm, some any harm to me. अगर कोई व्यक्ति मुझे कोई चोट पहुंचाता है, I always want to pray for them the love of God that brings salvation into their lives. और मैं हर वक्त उसके लिए प्रार्थना करना चाहती हूँ कि परमेश्वर का उद्धार उसके मन में लाए. So that's what we should do. वही हमें करना है. Someone's hurting you today. अगर कोई आपको आज चोट पहुंचाता है, you are sad about something they've said or done. अगर आप दुखी हैं जो कुछ उनके द्वारा आपके विरुद्ध में किया गया उसके कारण, means that Satan is using that person to attack you. सोचे शैतान उस व्यक्ति को इस्तेमाल कर रहा है आपके ऊपर आक्रमण करने के लिए. Jesus died for every human being on the face of the earth. यीशु मसीह इस धरती के ऊपर के सभी लोगों के लिए मारा गया. All the people in the world. इस दुनिया के हरेक लोगों के लिए उसने अपने लहू को बहाया. Satan uses somebody to attack you. अगर शैतान इस्तेमाल करता है किसी व्यक्ति को आक्रमण करने के लिए आपके विरोध में, God expect from you and me. परमेश्वर क्या चाहता है आपके और मेरी ओर से? Love in return with the agape love of God or divine love of God. प्रत्युत्तर के तौर पर अगापे प्रेम या ईश्वरीय प्रेम से हम उसे प्रेम करें. हम उसे क्षमा करें, to bless them, हम उसे आशीष दें, to love them. हम उसे प्रेम करें. You know, when I go to the jail to minister to the women there, जब मैं बंदी गृह में जाती हूँ बंदियों के साथ सेवकाई में, divine love comes over me. मेरे ऊपर ईश्वरीय प्रेम आता है. Some of them tell me such gory stories. और बहुत ही भयानक कहानियां कुछ लोग कहते हैं मुझसे. I'm able to set it aside and still love that person with God kind of love. मैं उसे अलग करके वो ईश्वरीय प्रेम से मैं उसे प्रेम करना शुरू करती हूँ. I choose that they be forgiven through the blood of Jesus. मैं इस प्रकार चुनती हूँ कि यीशु के लहू के द्वारा उन्हें क्षमा किया जाए. Out of the jail and be people whose lives are totally changed and they are following Jesus. और कई लोग बाहर आकर उनका जीवन पूर्ण तौर पर बदल गया है उस यीशु के द्वारा. They would also experience heaven on earth and their families would be united. और वो अनुभव करते हैं स्वर्ग को इस पृथ्वी में और उनका परिवार एक साथ मिल जाते हैं. So many women there whose husbands have left them because they are in the jail, or whose parents have said, we have nothing to do with you, we don't want to give you the bail, we don't want you to come out of the jail, you be there. कई बहन लोग उस प्रकार उस बंदी गृह में हैं जिनके पति कहे हैं कि हमारे आपके साथ कोई रिश्ता नहीं. कई माता पिता उस प्रकार कहे हैं कि आप वहीं पर बंदी गृह में रहें, बाहर ना आने पाए. But God loves them. लेकिन परमेश्वर उन्हें प्रेम करता है. We are going as instruments of God's love to show them a new way of life. हम वहां पर जाते हैं उस परमेश्वर के प्रेम के एक यंत्र के तौर पर उनके बीच में उस प्रेम को बताने के लिए. जज एनीबॉडी. हम किसी का न्याय करने नहीं जाते. We are here to show the love of God. हम वहां पर हैं उस परमेश्वर के प्रेम he को दिखाने के लिए. unconditional. बिना कोई व्यवस्था से वो हमें प्रेम and करता the same है. love with which he loved us. वही प्रेम के साथ जिसके द्वारा उसने the हमें प्रेम किया. With which he has forgiven us. और जिस प्रेम के द्वारा उसने हमें क्षमा किया. With which we are, he is not judging us anymore. उस प्रेम के साथ वो अभी आगे कभी न्याय नहीं करेगा. Us to himself. और वो हमारे और वो मिल जाता है फिर से. Showing his loving kindness to us. और दिखाता है उसकी अनुग्रह को जो उसके द्वारा उसके अनुग्रह को वो दिखाता है. Enjoy the goodness of God. उस परमेश्वर की भलाई में आनंदित हो जाए. What we are called to demonstrate. उसी को दिखाने के लिए परमेश्वर हमें बुलाया है. Love has no ending. उसके प्रेम में कोई अंत नहीं है. This love is as strong as death, the Bible says. परमेश्वर का वचन कहता है वो उतना मजबूत है उस मृत्यु के समान. We are called to walk in this kind of love. उस प्रकार के प्रेम के साथ चलने के लिए परमेश्वर ने हमें बुलाया है. We are going to really manifest this love in our family. हम अपने परिवारों में प्रकट करेंगे इस प्रेम को. There will be no strife in the family. कोई उलझन नहीं होगी हमारे परिवार में. We will be ready to forgive one another. हम तैयार होंगे क्षमा करने के लिए. We will be ready to bless one another. हम तैयार रहेंगे आशीष देने के लिए आपस में. We will be ready to serve one another. हम तैयार रहेंगे सेवा करने के लिए आपस में. We have experienced the God kind of love in our life. हमने अनुभव किया है उस ईश्वरीय प्रेम को हमारे जीवन में. Who has received Jesus, अगर कोई व्यक्ति यीशु को ग्रहण किया है, will know this love. वो ये प्रेम को जानेगा. This is
is what Jesus came to give us. यही देने के लिए यीशु हमारे बीच में आया. Love with which he has loved us. और जिस प्रकार के प्रेम से उसने हमें प्रेम किया है. He loves us unconditionally. बिना कोई व्यवस्था रखे उसने हमसे प्रेम किया. Ever and ever. वो सदा के लिए हमसे प्रेम किया. In spite of all our faults. हमारे हर एक कमजोरियों के होते हुए भी. Even if no one else loves you in this world, there is one very important person who loves you, and that is Jesus. अगर इस दुनिया में अगर कोई आपसे प्रेम नहीं करता, एक व्यक्ति आपसे प्रेम करता है, वो है यीशु मसीह. You receive the love of Jesus. अगर आपने ग्रहण किया है उस यीशु के प्रेम को, receives you as his own son. पिता परमेश्वर अपने प्रिय पुत्र के तौर पर आपको ग्रहण करता है. Citizen of heaven. और आप बन गए हैं स्वर्ग के नागरिक. Written in the Lamb's book of life. और उस मेमने के उस पुस्तक में आपका नाम लिखा गया है. Angels as ministering spirits to attend to every need in your life. स्वर्गदूत आपके मध्य में है, आपके करीब में है, आपकी पूरी सेवकाई को पूरा करने के लिए. You are blessed with the blessing of the Lord. आप आशीषित है उस प्रभु के आशीष के द्वारा. Very important person. Actually, you are an ambassador of Christ on the face of. और आप एक महत्वपूर्ण व्यक्ति बन गए हैं और राजदूत बन गए हैं उस स्वर्ग का. Protected. आपको सुरक्षा दी जाएगी. Provided for. आपकी पूर्ति की जाएगी. You will be blessed to be a blessing. आप आशीषित होंगे उस आशीष के कारण. See how your life completely changes if only you open your heart for the love of God which surpasses knowledge. आप देखेंगे आपका जीवन पूर्ण तौर पर बदल जाएगा जब आप अपने हृदय को खोलते हैं उस प्रेम के सामने. My life completely changed from the time I received the love of Christ, and every day I grow in the love of Christ a little bit more. जब मैं मसीह के उस प्रेम को ग्रहण किया, मेरा जीवन बदल गया और लगातार उस प्रेम में मैं बढ़ते जा रही हूँ. Depend only on the love of God for me. और हर वक्त मैं अपने जीवन में उसी के भरोसे पर मैं रहती हूँ. So strong only because of the love of God for me. और मैं बहुत ही मजबूत हूँ उस प्रेम के द्वारा जो मुझे दिया गया है, और उसी में स्थिर रहती हूँ. Everyone who is listening to this broadcast will come into the same category. जो कोई इस कार्यक्रम को देख रहे हैं, वो सभी लोग इस स्तर के नीचे आने पाए. Become more than a conqueror if you know God loves you. अगर आप जानते हैं परमेश्वर आपको प्रेम करता है, आप उस जयवंत से भी बढ़कर हो जाएंगे. That you cannot conquer if you know for sure, if you know in your heart, if you know in your spirit, God loves you. अगर आप अपने हृदय में जानते हैं, अपनी आत्मा में जानते हैं कि परमेश्वर आपको प्रेम करता है, आप सभी चीजों के ऊपर जयवंत होंगे. Really, the devil is defeated in your life. और सच में आपके जीवन में शैतान पराजित हो गया. Once you have received this love, अगर एक बार ग्रहण किए उस प्रेम को, you are ready to love. तब आप तैयार हैं प्रेम करने के लिए. So full of love, क्योंकि आप प्रेम से भरे हुए हैं. Overflow, और आपकी उस पात्र उमड़ रही है. Ready to love even the unlovely. और उन जो प्रेम नहीं करते उनको भी प्रेम करने के लिए आप तैयार हैं. You're saying, doesn't matter. चाहे कुछ भी क्यों ना हो, God loves me. परमेश्वर मुझसे प्रेम Then, करता है. There is no problem. और उसमें कोई समस्या so नहीं see, है. Receiving the love of God for yourself is the first part. पहला भाग ये है कि आप ग्रहण करते हैं उस परमेश्वर के प्रेम को आपके जीवन में. God the Father loves you so much, he's engraved us in the palm. और परमेश्वर पिता ने हमें इतना प्रेम किया, हम उसकी हथेली में देखा जा गया है. The Bible says in Romans chapter 8 that nothing, absolutely nothing, he's given you a list there. Nothing can separate us from the love of God which is in Christ Jesus our Lord. रोमियो 8 में इस प्रकार साफ तौर पर बताया गया है, कोई भी ऐसी चीज दुनिया में नहीं है, अगर एक व्यक्ति उसके प्रेम को जान लिया है, उसके द्वारा छुड़ाया जाए या फिर अलग किया जाए. You need to believe that. हमें उसे विश्वास करना है. See it. Sometimes you may be having experiences which are not so good enough. हमारे जीवन में कुछ ऐसे अनुभव होंगे जो हमारे लिए हर वक्त अच्छा नहीं है. Some people say, why is this happening to me if God loves me? अगर परमेश्वर मुझसे प्रेम करता है, कुछ लोग कहते हैं, ये मेरे साथ क्यों घट रहा है? Remember, this is a fallen world. अब याद करें, ये गिरा हुआ एक दुनिया है. The prince of this world is the enemy called Satan. और जगत का राजकुमार जो इस पृथ्वी में है, वो है शैतान. If we open the door, he attacks us. अगर हम द्वार खोलते हैं, वो हमें आक्रमण करेगा. It's permission to attack us. उसे अनुमति मिलती है आक्रमण करने के लिए. God is a just God. क्योंकि हमारा परमेश्वर एक प्रिय परमेश्वर है. Even us the Holy Spirit to be led by. यहाँ तक कि उस आत्मा उसकी अगुवाई करती है. Instead of being led by the Spirit, उस आत्मा अगुवाई करने के स्थान में, walk in the flesh, अगर हम शरीर की अभिलाषा में चलते हैं, तो the door for the enemy to attack us. हम अपने द्वार को खोलते हैं शैतान हमारी आक्रमण करने के लिए. Instead of blaming ourselves, हम अपने आप को दोष ना लगाते हुए, turning to the Lord, हम प्रभु की ओर मुड़ते हैं. We want to
blame God for the bad things that are happening to us. जो कुछ बुरा हमारे साथ घटा हम दोष लगाते हैं उस परमेश्वर पर. When he's the only one who can help us. और वही है केवल जो हमें बचा सकता है. I turn away from the Lord when something bad happens to me. अगर कुछ बुरा मेरे साथ घटता है और मैं परमेश्वर से अलग हो गया. I can never be restored back to my love and the joy and the peace that God gives. कभी भी वापस उस परमेश्वर के प्रेम दया और शांति में वापस नहीं आ सकती. So never find fault with God. कभी भी परमेश्वर पर कोई दोष ना लगाएं. God is perfect. परमेश्वर सिद्ध है. God is truth. और परमेश्वर सच्चा है. God is love. परमेश्वर प्रेम है. God is holy. परमेश्वर पवित्र है. He cannot change. वो कभी बदल नहीं सकता. He is faithful to you all the time. हर वक्त वो आपकी ओर विश्वास योग्य है. He wants you to place your life in his hands. वो चाहता है कि आपके जीवन को उसके हाथों में दे दे. And do what the Holy Spirit asks us to do. और वही कार्य को करे जो पवित्र आत्मा हमसे कहती है करने के लिए. This love of God is the most important thing in your relationship with God. परमेश्वर के साथ एक रिश्ता बनाने में महत्वपूर्ण चीज परमेश्वर का प्रेम है. And in 1 Corinthians 13, Paul writes about it in detail. पहला कुरिन्थियों उसका 13वें अध्याय में पौलुस साफ तौर से इस प्रकार लिखता है उसके बारे में. He said the most important thing is love. वो कहता है सबसे महत्वपूर्ण चीज प्रेम है. So let's look at 1 Corinthians 13. पहला कुरिन्थियों 13वां अध्याय को देखें. And see the 9 ingredients of divine love. वहां पर ईश्वरीय प्रेम की कुछ ऐसी 9 बातें बताई गई हैं. Yes, it starts from verse 4. और वो चौथे पद से शुरू होता है. All the way to verse 7. और सातवें पद तक. The first verse of verse, first part of verse 8 also. और आठवें आयत का पहला भाग भी उसी के बारे में कहती है. Yeah. And what are the 9 ingredients of love here? यहाँ पर वो 9 बातें क्या है उस प्रेम and के बारे में. In the fruit of the spirit, you see there is always one connected with the other. और हम देख सकते हैं आत्मा के फल में लगातार एक दूसरे से हर चीज जुड़ा हुआ है. यहाँ पर हम देखते हैं Love is patient. और प्रेम धीरजवंत है. But there is a fruit of the spirit, one mentioned, there is also patience, long suffering. और वहाँ पर आत्मा के फल में भी हम देखते हैं वही धीरजवंत को. But here we see if you have love, then you're patient also. यहाँ पर वो कहता है अगर आपको प्रेम है तो जरूर आप धीरजवंत होंगे. It is kind. और कहता है कृपालु है. So, when you have this kind of love, जब आपके अंदर में इस प्रकार का प्रेम होता है, become kind to one and all. और आप बन जाते हैं कृपालु और एक दूसरे के साथ कृपा दिखाते हैं. You are showing what God has shown you. आप सच में दिखा रहे हैं उन बातों को जो परमेश्वर ने आपको दिखाया है. First gift to receive this for yourself. और सबसे पहली बात है कि आप उसे ग्रहण करें सबसे पहले. You should know that this is God's standard for himself. और आप जानने पाए कि ये परमेश्वर का स्तर है और उसी प्रकार है. That he loves you so much, that he is patient with you, he is kind to you, he is generous with you. जब आप जानते हैं कि जितना वो आपसे प्रेम करता है उसके प्रेम में धीरजवंत और कृपालु है उसी प्रकार आप भी ठहरे. God is so humble. इतना दयावंत है हमारा परमेश्वर. Through his humility, he wants to show he loves you. उसकी नम्रता या दीनता के द्वारा वो दिखाना चाहता है कि वो आपसे प्रेम करता है. So courteous towards us. और वो आपकी ओर इतना आभारी है. He is so unselfish in showing his love towards us. और उसमें कोई स्वार्थता नहीं है. वो हमसे प्रेम करता है लगातार. Showing his evil temper. He's always good tempered. That's how a person full of love is. और वो कभी भी बुराई को नहीं दिखाता मगर हर वक्त उस भलाई को ही दिखाता है जो एक व्यक्ति के जीवन में होना चाहिए. Not irritated, not resentful towards people. किसी लोगों के विरोध में वो झुलझुलाता कभी भी नहीं है. Whenever I'm impatient, whenever I'm irritated with somebody, I need to tell myself, I have received from God that divine love which does not get irritated, which does not get angry, and so now I also should be patient and kind towards others. जब कोई व्यक्ति मुझे उस प्रकार की ईर्ष्या या झुलझुलाहट ले आते हैं मैं इस प्रकार सोचती हूँ कि परमेश्वर ने मुझे उस प्रेम से भर दिया है मैं किसी के साथ yes, उस प्रकार ना झुलझुलाऊं. Never happy when somebody goes wrong. परमेश्वर कभी भी प्रेम नहीं करता जब एक व्यक्ति उसके विरोध में जाता है. Because you have love, क्योंकि आपके अंदर में वो प्रेम है. Sin. आप घृणा करते हैं पाप को. Not only in yourself, आप अपने आप में नहीं but also in others. लेकिन दूसरों के जीवन में भी. So when you're walking in love, जब आप प्रेम में चलते you will judge yourself to see this is the sin I am committing. अपने आप को न्याय करते हुए आप कहेंगे कि ये पाप मैं कर रहा हूँ. I need to repent.
मुझे मन फिराव की जरूरत है। And I need to love everyone this with this kind of love. इस प्रेम के साथ मैं हर एक लोगों को प्रेम करने पाऊं। We will not rejoice when somebody is living in sin or somebody is doing wrong things. हम कभी भी आनंद के साथ अपने जीवन को व्यतीत नहीं कर सकते अगर कोई व्यक्ति पाप में रहता है और उस पाप के काम But को करता you rejoice है। When you see people walking in the truth of the gospel. उस सुसमाचार के सच्चाई में जब लोग चलते हैं तब आप आनंदित हो सकते हैं। Whenever I hear that somebody has come to the Lord, whenever I hear that a church is preaching the gospel, I get so happy. जब कभी मैं सुनती हूँ कि कोई व्यक्ति उस प्रकार मसीह में आ गया है या फिर वो कलीसिया उस सुसमाचार की घोषणा कर रहा है, मैं बहुत ही आनंद के साथ रहती हूँ। Love, you rejoice in truth. उस प्रेम में चलने के कारण आप आनंदित होते हैं उस सच्चाई में। When people are worshipping idols, but when they turn to Jesus and receive the gospel, you start rejoicing. आप दुखी होंगे जब लोग मूर्ति पूजा करते हैं, मगर उससे बदलकर जब मसीह को अंगीकार करते हैं, तब आप आनंदित हो सकते हैं। So let's read 1 Corinthians 13 from verse 4 to verse 8. आइए हम पढ़ें पहला कुरिन्थियों 13वां अध्याय 4 से लेकर 8 तक। Love suffers long. प्रेम धीरजवंत है। And is kind. और कृपालु है। It never envies. प्रेम डाह नहीं करता। It does not show itself off. प्रेम अपनी बड़ाई नहीं करता। It's never puffed up. और फूलता नहीं। It does not behave itself unseemly. वह अनरीति नहीं चलता। Seeketh not her own. और अपनी भलाई नहीं चाहता। Not easily provoked. जुझलाता नहीं है। Get no evil, बुरा नहीं मानता। Rejoiceth not in iniquity, कुकर्म से आनंदित नहीं होता। But rejoiceth in truth, परंतु सत्य से आनंदित होता all है। Things, believeth all things, वह सब बातें सह लेता है। Hopeth all things, endureth all things, सब बातों से प्रतीत करता है। And love never fail, और प्रेम कभी हारता नहीं। So this is what we need to receive from God and then demonstrate it through our lives to others around us. यही हम परमेश्वर से स्वीकार करें और अपने जीवन में उस प्रेम को प्रकट करें और दूसरों तक उस बातों को ले आने पाएं। Grow in it more and more each day. और हर दिन लगातार उसमें बढ़ते जाएं। Every day we should taste and see the Lord's love is so good for us. हर दिन हम चख के देखें कि परमेश्वर का प्रेम कितना भला हमारे लिए। That you would open your heart and receive the love of God and walk in divine love. From then on. और उस दिन से आगे उस प्रेम को अंगीकार करके लगातार उस प्रेम में आगे बढ़ते जाएं। पवित्र आत्मा वो प्रेम हमारे हृदय में उंडेलने पाए। Rejoice, rejoice.